वालेकुम गाइस क्या हाल है गाइस। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस सुबह मुझे टाइम नहीं मिला, जब निकल रहे थे तो टाइम नहीं मिला, इसीलिए आपको बता नहीं पाया। अभी मैं आया हूँ मामू के साथ गाड़ी के टायर बदलवाने। मामू आते नहीं यहाँ, थोड़ा ज़्यादा नहीं आते शहर में, इसलिए तो वो हमें लेके आए। तो अभी थोड़ी देर में हम टायर देखने जाएंगे, आपको भी दिखाएंगे। गाड़ी के टायर चेंज करवा लें, फिर आगे आपसे बात इंशाल्लाह। गाड़ी का सारा काम करवा लिया, रहे थे बहुत काम हुआ है गाड़ी में। स्ट्रिंग बक्सा, व्हील अलाइनमेंट, टायर चेंज हो गए, सारा काम हो गया। और सब्सक्राइब भी कर देना, लाइक भी कर देना।